हेलो गाइस, मैं अपने दादाजी के लिए रेलवे हॉस्पिटल गई थी। थोड़ा सा क्लेम फॉर्म का इशू था, तो मैं वहाँ पे जाने के बाद सारा सब कुछ काम वाम किया। फिर उसके बाद मैं अपने घर चली आई। फिर उसके बाद थोड़ा बहुत काम और था रास्ते में, तो मैंने वो भी सब कुछ कंप्लीट करके फिर मैं घर आने के बाद मैंने सारी चीज़ें दादाजी को बताई। ठीक है, बाय।